एक गाय पेड़ के नीचे खड़ी थी और ऊपर लटकते मधुमक्खियों के छत्ते से मजे लेकर शहद चाट रही थी। अचानक छत्ता हिल गया और हजारों गुस्साई मधुमक्खियां बाहर निकल आईं। मधुमक्खियां गाय को बुरी तरह डंक मारने लगी। गाय दर्द से जोर जोर से चीखने लगी और इधर उधर भागने लगी। कुछ ही देर में उसका शरीर पूरा मधुमक्खियों के छत्ते जैसा लगने लगा। गाय की चीख सुनकर एक किसान वहां से गुजरा। तुरंत रेस्क्यू टीम को बुला लिया। रेस्क्यू टीम जल्दी से पहुंची और गाय के शरीर पर एक खास दवा का स्प्रे करने लगी, जिससे मधुमक्खियां धीरे धीरे उड़ने लगी। फिर रेस्क्यू टीम ने गाय को अच्छे से साफ किया और उसकी जान बचा ली। और तुम अब तक इस रेस्क्यू टीम को सब्सक्राइब नहीं करते।